हेलो दोस्तों, वेलकम टू गौरव जोन बीजीटी। तो दोस्तों अपन जा रहे हैं अपने मामा के खेत में आज मछली पकड़ने। भाई अपन पहुंच गए अपने मामा के खेत की तरफ और अपन को दिखता है वहाँ एक मशरूम जो कि बहुत बड़ा आकार का था। और मशरूम देखने के बाद जाते हैं अपन अपने खेत की तरफ और अपन को दिखता है बहुत बड़ा उड़ान पुल। और उसके बाद अपने ढीमर दोस्त अपने लिए मछली पकड़ने लगते हैं और मोन्टू भाई आ रहे हैं रॉक करते हुए। रॉक आता नहीं फिर भी कर लेता इंसान। और खेत में इस टाइप की कुछ मछलियाँ थी, बहुत सारी पकड़ाई गाइस। और मेरे ढीमर दोस्त लोग मछली और कचरा अलग अलग कर रहे थे और एक मछुआरा जाल धुल रहा था। फिर गाइस अपन चले जाते हैं अपने घर की साइड। ये रहती है अपनी गाड़ी। मिलते हैं अगले व्लॉग में, बाय।